आपको जैसे पता होगा कि ये साउंड इफ़ेक्ट्स होते हैं बहुत अच्छे अच्छे। सो हाउ टू ऐड दिस इन योर वीडियो, लेट मी टेल यू, लेट्स गो। आपको InShot पे जाना है बिकॉज InShot आई थिंक इज़ द बेस्ट एडिटिंग ऐप। एंड फिर आपको InShot खोल के ऑडियो पे क्लिक करना है। ऑडियो पे जाके आपको इफ़ेक्ट मिलेगा, आपको इफ़ेक्ट पे क्लिक करना है एंड यू कैन टेक लाइक एनी इफ़ेक्ट। जो बबल वाला अच्छा लगता है, फेरी वाला अच्छा लगता है, फायर क्रैकर्स के कर सकती हो ना, दिवाली सीज़ है अभी इसलिए। फिर उसको प्लस करके ऐड हो जाता है वो, आप उसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर देना जहाँ भी आपको इफ़ेक्ट चाहिए। एंड दैट्स इट, फॉलो फॉर मोर।